أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون صدق الله العظيم وبلغنا رسول النبي الكريم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله عزت و احترام کے لائق سامعین ناظرین اللہ رب العزت کا اللہ تعالیٰ حمد و شکر کے جس کی توفیق سے تعلیم قرآن تبلیغ قرآن کے ان بابرکت لمحات میں ہم سب حاضر ہیں دعا ہے کہ خالق کائنات یہ برکت والی گھڑی ہم سب کے لیے نجات اور برکت کا ذریعہ فرمائے آج کے درس میں تین آیات مبارکہ کا مختصر مفہوم آپ کے گوش گزار کیا جائے گا پہلا اہم مسئلہ جو آج کے درس میں ہے اللہ رب العزت نے فرمایا وَمَنْ يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ مَنْ دِينِهِ کہ جو بندہ تم میں سے اپنے دین سے پھر جائے گا اللہ نہ کرے فرمایا فَيَمُوتْ اور وہ اسی حال میں مر گیا وَهُوَ كَافِرٌ تو وہ کافر کی موت مرے گا وَأُولَئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ اس کے اعمال برباد ہو جائیں گے فی الدنیا دنیا میں والآخرہ اور آخرت میں وَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ اور اس کا شمار دوستیوں میں ہوگا ہم فیہا خالدون اور وہ اس میں ہمیشہ رہے گا مرتد کا معنی ہوتا ہے کہ کوئی شخص دین کو چھوڑ کر کسی دوسرے دین کو قبول کر لے یہ بڑا احتیاط والا مسئلہ ہے ہمارے ہاں بدقسمتی سے ایک جذباتی ازم سینٹرمنٹل ازم بہت زیادہ ہے جذباتی پن ہے اور جذباتی پن میں آنے کی وجہ سے دین کے معاملات میں جہاں عوام میں بہت ساری خامیاں ہیں وہاں پر مبلغین میں بھی جو ہے یہ خامیاں موجود ہیں کہ مرتد کے حوالے سے مشرک بدعتی یا گستاخ کے حوالے سے ہم نے اپنی اپنی سوچ کے مطابق مہریں مرتب کی ہوئی ہیں جس پہ مرضی مشرک کی مہر ٹھوک دیتے ہیں جس پہ مرضی گستاخ کی مہر ٹھوک دیتے ہیں جس پہ مرضی منافق کی مہر ٹھوک دیتے ہیں یہ غلط انداز ہے اور غلط طریقہ ہے یہ جو مرتد کا مسئلہ ہے یہ بڑا نازک ترین معاملہ ہے کسی بھی مسلمان کو ایسے سنی سنائی بات پہ یا شک کی بنیاد پہ مرتد نہیں کہا جا سکتا اور نہ اس کو مرتد کے زمرے میں شمار کیا جا سکتا ہے بلکہ یہاں تک احتیاطی پہلو ہے کہ اگر کسی بندے میں 99% یعنی 100 میں سے 99% کفر کی طرف اس کا جھکاؤ ہے اور 1% اس کا اسلام کی طرف جھکاؤ ہے تو پھر بھی اس کو مسلمان شمار کیا جائے گا پھر بھی وہ مسلمان ہو اور ہمارے ہاں اس معاملے میں جو ہے احتیاط نہیں برتی جاتی اور ایسے جس کی سمجھ میں اپنے طور پر جو بات ہے وہ کہہ دیتا ہے تو مرتد وہ ہوگا جو علل اعلان اللہ نہ کرے کوئی کہے کہ میں معذلہ دین اسلام کو نہیں مانتا چھوڑ رہا ہوں میرا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے وغیرہ وغیرہ بربلا طور پر اس کا اقرار کرے اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر وہ مرتد ہونے کے بعد اسی حالت میں مر جاتا ہے تو وہ پھر مومن کی موت نہیں مرے گا
काफिर की मौत मरेगा। जिस तरह सूरह अहज़ाब में अल्लाह ताला ने इशारा फरमाया हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदब व एहतराम के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम जो है हुज़ूर की आवाज़ से अपनी आवाज़ को भी ऊंचा ना करो, और अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो अपनी आवाज़ को भी वहाँ पर ऊंचा करेगा तहबत आमाल वअंतुम ला तशुरून तो उनके आमाल बर्बाद हो जाएंगे और उनको इस बात का शऊर तक भी नहीं होगा। तो हमारे सीनों में जो ईमान की दौलत है ये बहुत बड़ी दौलत है, इसकी हिफाजत करना हर कलमा को के लिए जरूरी है, और जिंदगी के किसी भी मोड़ पे जाके अल्लाह ना करे अल्लाह ना करे कोई ऐसा मामला कि जो दीन से फिरने वाले मामले की तरफ मजबूर करने वाला हो तो आप उसके मुकाबले में चाहे दूसरी दुनिया सारी ही क्यों ना हो उसको छोड़ दो, पर रसूलुल्लाह के दीन को छोड़ने का कभी शक और ख्याल भी ना है, क्योंकि ये वो दीन है कि ये मिन जानिबिल्लाह है अल्लाह की तरफ से। बाकी जितने अधियान दुनिया में मौजूद हैं वो सब जो है लोगों के अपने बनाए हुए हैं, कोई सीता का पैरोकार है, कोई गीता का पैरोकार है, कोई वेद का पैरोकार है, कोई जो है ज़रतश्त है, कोई सिख है, कोई बुद्ध मजहब है, वगैरह वगैरह, वो सारे मेड ऑफ पीपल्स हैं, इन लोगों के बनाए हुए। मेड ऑफ गॉड जो दीन है वो दीन इस्लाम है, और अल्लाह ने फरमाया इस्लाम दीन हो कि जो दीन इस्लाम के अलावा किसी दीन को कबूल करेगा उसका वो दीन किसी सूरत में कबूल नहीं किया जाएगा। और हमारे अंदर जो अल्लाह ताला ने ईमान की दौलत सजा के रखी है वो इतनी ताकत वाली है, इतनी ताकत वाली है कि वो फिरौन के घर में जो नौकरानी थी आसिया के, जिसने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का कलमा पढ़ लिया था और काफ़ी अरसे तक उसने अपना मुसलमान होना छुपाए रखा, जब फिरौन को पता चला तो उसने जो है ऐलान किया कि भाई एक कढ़ा जो है वो तेल का गर्म किया जाए, अगर ये मूसा का कलमा नहीं छोड़ती तो इस खातून को बच्चियों समेत जो है उस तेल के जलते कढ़ा में जो है माजल्ला डाल दिया जाए। उसने जब वाज़े तौर पर दरबार में कह दिया कि मुझे तेरा दरबार छोड़ना मंजूर है, तेरा छोड़ना मंजूर है, लेकिन मैंने मूसा का कलमा पढ़ लिया, दीन इस्लाम को कबूल कर लिया, ये मुझे छोड़ना कबूल नहीं है, उसने जो है वो कड़ा तैयार करवाया और सबसे पहले उसकी एक बेटी को जो है उस जलते तेल में डाला, और वो जब ऐसे समोसे पकौड़े की तरह तलती हुई बाहर आई, रूह पर वास कर गई, फिर उसने पूछा कि मूसा का कलमा छोड़ दो वरना तेरा हाल भी यही होगा। वो अपने ईमान पे कह रही और वो कहती है कि जो मर्जी हो जाए मैं दीन को नहीं छोड़ू। उसने दूसरी बच्ची को डाला, उसको भी ऐसे जला के रख दिया, फिर पूछा कि ऐसा हाल होगा अगर इससे बचना चाहती हो तो दीन को जो है वो छोड़ दो, लेकिन उसके ईमान पे कुर्बान जाइए सदके जाइए, कि वो अपने ईमान पे कैद रही और जलती आग को तेल को देखकर उसका ईमान जो है डगमगाया नहीं, वो फिसली नहीं, और वो अपने ईमान पर दीन पर कायम रही। अभी जब इस हजरत आसिया को डालने का वक्त करीब आया और इसको उस तेल के कढ़ा में डाला जाने लगा तो वो जो बच्चियां पहले जिनकी रूह परवास कर गई थी वो बच्चियों की रूह अपनी माँ को ये ऐलान करके बताती है कि या अम्मा हो अज्जिल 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 इन्नल्लाह ताला कद जाअलना बैतन फिल जन्ना, अरे माँ तू भी हमारे साथ जल्दी आ जा, हमने देख लिया कि हमारे रब ने हमारे लिए वो जन्नत जन्नत में बात बता दी। तो ये जब ईमान पे बंदा साबित रहता है कायम रहता है तो फिर जो है अल्लाह ताला इसके बदले में ये अजर अता फरमाते हैं, बहुत बड़ी दौलत है हमारे लिए। हमने देखा ना कि तारीख गवाह है, सहाबा की सीरत गवाह है कि सहाबा किराम के साथ कौन सा ऐसा जुल्म था जो उनके साथ नहीं किया गया, खुद सरकार इस्लाम की जात के साथ क्या क्या जो है वो शुरू किए गए और वहाँ पर जो है अपना उनके साथ ये मामला किए गए कि मजबूर कर दिया गया हिजरत पे और मतलब इधर उधर के
परेशानी के मामला में, लेकिन कभी उन्होंने जो है वो दीन नहीं छोड़ा, सब कुछ छोड़ना उनको कबूल था। हर सिहाबी का, हर मोमिन का, आशिक का जो है वो अंदाज ये था कि जे छड़ देंगे इस दुनिया में वो सकता सादा गुजारा है, जे छड़ देंगे सोने मोहम्मद अपना ते गुजारा नहीं है। तो दीन पर कायम रहना ये हमारे लिए जरूरी है। फरमाया इन्नल्लज़ीना आमनू, वो लोग जो मोमिन हैं, वल्लज़ीना हाजरू, और उन्होंने हिजरत की, वजाहदू फी सबीलिल्लाह, और अल्लाह की राह में जिहाद किया, अल्लाह की राह में उन्होंने मेहनत की, उलाइका यरजून रहमतल्लाह, ये अल्लाह ताला की रहमत के हकदार हैं, वल्लाहु गफूर रहीम, और अल्लाह ताला इनके साथ गफूर है, बख्शने वाला भी है और इनके साथ अपना रहम करने वाला भी है। तो यानी जब बंदा ईमान पे कायम रहता है, अपने ईमान की हिफाजत के लिए जो है मामलात करता रहता है, तो फिर अल्लाह ताला अपनी शान गफारियत और शान रहीमियत, यानी अपना माफ करने का मामला, रहम करने का मामला उस बंदे के साथ खास कर देता है। और अल्लाह ना करे जिंदगी में कभी भी किसी मोमिन में जब कोई मुश्किल आती है तो फिर आखिर एक अल्लाह का नाम होता है जो उसके लिए सबसे बड़ा सहारा बन जाता है। और जब मोमिन दायरा की तमाम तवक्कुआत से मुंह फेर कर खालिसतन अल्लाह के साथ अपना ताल्लुक जोड़ता है, तो फिर अल्लाह ताला इतना बेनियाज है, इतना बेनियाज है। हदीस मुबारक में आता है कि जब मेरा बंदा मुझसे दुआ करता है तो अल्लाह फरमाता है कि मुझे उसके हाथों को खाली भेजते हुए हया आती है कि मेरा बंदा मुझसे मांगे और मैं इसके हाथों को खाली लौटा दूं, ऐसा फिर नहीं होता। अल्लाह फिर वहाँ गुंगों की सदा भी सुन लेता है, ना बोलने वालों की सदा को भी सुनता है, और बातें अभी दिल में होती हैं और अल्लाह कबूल पहले फरमा देता है। इसके बाद फरमाया यस्सालूना अनिल खमरि वल मैसर, ऐ महबूब आपसे शराब और जुए के बारे में पूछते हैं। अच्छा, यहाँ पर बड़ा एक अहम नुकता आपने ज़हन में रखना है, इससे पहले आयात में जो है जिहाद के बारे में जिक्र है, ईमान पर कायम होने के इतबार से जिक्र है, फिर उसके बाद शराब के हवाले से बात हो गई। अब ये ऐसा क्यों ताल्लुक बना है, वरना जिहाद ईमान ये अलग चीज है और ये शराब जुआ ये अलग चीज है। तो अल्लाह ताला ने इन दो हुक्मों को एक जगह पे इसलिए जमा किया कि अगर कोई शराब और जुए की लत में पड़ जाएगा, ना वो कभी ईमान बचा सकेगा, ना वो जिहाद कर सकेगा, और ना वो अपने उसके रसूल के रास्ते पे कायम रह सकेगा। फरमाया महबूब आपसे शराब और जुए के बारे में पूछते हैं, कुल फरमा दीजिए, फीहिमा इस्मुन कबीरुन, इसमें बहुत बड़ा गुनाह है, बहुत बड़ा गुनाह। खम, शराब को अरबी में कहते हैं खम्र, कुरान में खम्र कहते हैं चादर को, खम्र अरबी जुबान में चादर को कहते हैं। शराब को खम्र इसलिए कहते हैं कि जब ये कोई पीता है तो फिर उसके दिमाग पर जो है पर्दा पड़ जाता है, और उस पर्दे के पड़ने की वजह से ना उसको अपने की तमीज रहती है, ना पराए की तमीज रहती है, ना उसका दिमाग जो है कायम रहता है, और उसके मुंह में जिस पे मर्जी आए अजाम लग जाता है, बहतान लग जाता है, गाल गलोच निकलती है। यानी एक गुनाह के साथ कई गुनाह जुड़े हुए हैं कि जो उसके साथ है फिर अटैच हो जाते हैं। और ये शराब जो है ये हराम है, और इसका एक कतरा भी जो है मुसलमान के लिए वो जायज नहीं है, ठीक है। और इसका इतना बड़ा गुनाह है कि इसको तमाम गुनाहों की माँ कहा गया, उम्मुल खबाइस इसको कहा गया। एक शराब के बाद जो गुनाह होते हैं वो अल्लाह ना ही दिखाए किसी को। और आज बदकिस्मती से हमारे यहाँ चूंकि यूरोप का कल्चर प्रमोट हो रहा है, तो आजकल कई ऐसे फंक्शन जो है वो सुनने को देखने को मिलते हैं कि नाम चेंज करके इसको जो है बकायदा टेबलों पे रखा जाता है, बकायदा उसको जो है पार्टी की जाती है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शराब बनाने वाले पर भी अल्लाह की लानत है, बेचने वाले पर भी है, खरीदने वाले पर भी है, पीने वाले पर भी है, पिलाने वाले पर भी है। और जो बंदा एक मरतबा शराब पी लेता है 40 दिन जो है उसकी नमाज खालिस नहीं रहती, उसका ईमान खालिस नहीं रहता। और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब चोर चोरी करता है तो उसके अंदर ईमान नहीं रहता, शराबी शराब पीता है तो उसके अंदर ईमान नहीं रहता, बदकार जब बदकारी करता है उसके अंदर ईमान नहीं रहता। अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे इस अमल के दौरान वो
इंसान की मौत पे नहीं मरेगा, इतना खतरनाक मौसम। तो इसलिए शराब शराब है, चाहे उसका कोई भी नाम ले लिया, बदलते दौर के साथ बदलते रंगों के साथ उसके नाम जो है वो चेंज हो रहे। आजकल वो पता नहीं इसका है, कोई आम सा नाम है, वो अक्सर आजकल क्या इसको कहते हैं, बियर। हाँ, यानी आप जो है बियर और एक और भी मैं इसका नाम लिख रहा हूँ। हाँ, तो ये सारे मतलब है जो नशा इंसान के दिमाग पर जो है पर्दा डाल देगा, वो नशा हराम होगा और वो अपना गुनाहे कबीरा होगा, और वो हर वो नशा के जो इस दर्जे पे पहुंच जाए कि जहाँ पे दिमाग मऊफ हो जाए वो हराम होगा। और ये भी आप हैरान होंगे कि जब ये आयत मुबारक नाज़िल हुई, हजरत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये बयान करते हैं, अब ये आयत नाज़िल नहीं हुई थी तो मैं कुछ सहाबा को कच्चे खजूर की शराब जो है वो डाल के दे रहा था, यानी आधी पक्की थी आधी कच्ची थी। तो हजरत अबू उबैदा फरमाते हैं कि मैं अभी उनके लिए डाल रहा था तो फौरन ये जब आयत नाज़िल हुई तो हमें पता चला कि अल्लाह ताला ने शराब हराम कर दी है। तो आप फरमाते हैं कि सहाबा किराम ऐसे उठे और जितने भी शराब के गिलास थे मटके थे वो सब मदीने की गलियों में बहा दिए कि ये हो नहीं सकता कि हम कलमा मोहम्मद का पढ़े और मोहम्मद के दीन का कोई हुक्म आए और हम उससे इधर उधर हो जाए, आज के बाद शराब नहीं पिएंगे कि अल्लाह ताला ने मना फरमा दिया। ये उनका जज्बा था सहाबा के खिलाफ कि जब भी हुक्म आया उस पर फौरन उन्होंने इम्प्लीमेंट किया। हमारे यहाँ तो बदकिस्मत किया ना कि कान पकड़ पकड़ के भी समझाया जाए, 30 पारे कुरान के घर में पड़े हैं, मस्जिदें हैं, उलमा हैं, मदारिस हैं, लेकिन दीन को हासिल करने के और बहुत सारे जराए हैं, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन जो है उसकी उसका नाफिज करना अपने ऊपर जो है ये ना होने के बराबर है। अल्लाह ने फरमाया इसमें कभी ये बड़ा गुनाह है और मुनाफिक अगरचे इसमें नफा भी है, अगरचे इसमें नफा भी है, लेकिन साथ ही फरमाया इसमें लेकिन शराब का जो नुकसान है उसका जो गुनाह है वो उसके दफे से ज्यादा है। अच्छा, एक तो शराइत तौर पर ये है ना कि ये हराम है, फिर इसका मेडिकली तौर पर बड़ा नुकसान है, मतलब जो भी शराब का आदि बन जाता है वो अपनी उम्र जो है वो जल्दी कम कर बैठता है, गुर्दों के मरीज हो जाते हैं, फेफड़ों के मरीज हो जाते हैं, अटैक के उनमें असरात जो है वो ज्यादा हो जाते हैं, कई इज्जतें उनकी वजह से पामाल होती हैं और फिर जो है अपना खानदानी तौर पर माशरती तौर पर जो है वो बहुत बड़े फितने और फसाद का सबब बन जाते हैं, बुनियाद भी ये चीज़ होती है। फरमाया जैसा अल्लाह का माल है फिर उन आपसे ये सवाल करते हैं कि क्या खर्च करें, कुल फरमा दीजिए अल अफ़ जो तुम्हारे पास इजाफी है वो अल्लाह की राह में खर्च कर दो, यानी अपनी जरूरियात पूरी करने के बाद जो इजाफी है उसको संभाल के ना रखो, उसको जो है अपना अल्लाह की मखलूक में खर्च करने वाले को। और हमारे यहाँ तो कई कई नस्लों तक की मतलब है वो एडवांस प्लानिंग है, और तीसरे मुबारकों में ये तालीम है, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स हाजिर हो, अर्ज करते हैं रसूलल्लाह मेरे पास एक दिरहम है मैं कहाँ खर्च करूँ, हजूर ने फरमाया अपने ऊपर खर्च करो। उसने अर्ज किया रसूलल्लाह मेरे पास एक और दिरहम है, हजूर ने फरमाया अपनी औलाद पर खर्च करो। अर्ज किया हजूर एक और भी दिरहम है, हजूर ने फरमाया अपनी बीवी पर खर्च करो। और भी दिरहम आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसका इख्तियार तुम्हें, इसका इख्तियार तुम्हें, अगर उनकी जरूरत पूरी हो गई अब चाहो तो इसको अल्लाह की राह में खर्च कर दो। यानी इस्लाम तो इतनी आसानी वाला दीन है, वो ये नहीं कहता कि अपने आप को जो है धोखा बिठा दो और अपना सब कुछ जो है सैर पे रख के तुम जो है सब कुछ अल्लाह के घर में लौटा दो, नहीं, बल्कि अपनी जरूरत के बाद जो तुम्हारा इजाफ है, ज़कात का मामला देखें भाई 100 पे 2.5 रुपए, ठीक 100 पे 2.5 रुपए मतलब वो अल्लाह ताला फरमाते हैं 2.5 रुपए जो है वो तुम्हारे ऊपर जो है वो ज़कात है, लेकिन 1,00,000 रुपए पे 2,500 रुपए कोई माना नहीं रखता इस दौर में, 1,00,000 में से अगर 2,500 निकल जाए वो कोई माना नहीं रखता, वो अल्लाह ताला बाकी कितनी रकम जो है हमें अपनी जरूरियात अपने इस्तेमाल के लिए अता फरमाता है। तो ये अल्लाह के अहकाम पर जब अमल होते हैं तो फिर अल्लाह उसमें खूब बरकत डाल देता है। फरमाया कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु लकुमुल आयात लअल्लकुम ततफक्करून, इसी तरह अल्लाह जो है तुम्हारे सामने अपनी आयात को बयान करता है ताकि तुम सोचने वाले बनो,
गौर फिक्र करने वाले बने, यानी अल्लाह ने जो हुक्म दिया उसमें क्या हिकमत है, अल्लाह ने क्या राज छुपा के रखा है, अल्लाह की कौन कौन सी बरकतें शामिल है, कौन कौन सा उसमें जो है नफा शामिल है, ताकि तुम सोचने वाले बनो, उसकी बुनियाद पे गौर करो, उसके एंड पे गौर करो। और कोई आम से आम बंदा भी जब ये गौर खोज करना शुरू कर देता है, सोचना शुरू कर देता है कि यार ये तो फानी जहां है, एक सांस का भरोसा भी नहीं है, मैं जरा गौर तो करूँ कि अल्लाह के अकाम में से मैंने कितनों पर अमल किया हुआ है और मैं आगे जो है किस हद तक अल्लाह के अकाम की पाबंदी करके उसका नूर अपने साथ कब्र में हशर में लेके जा रहा हूँ। जब ये ख्याल पैदा हो जाए तो फिर अल्लाह के अकाम पे अमल करना आसान भी हो जाता है और वो कोई मुश्किल नहीं रहता। अल्लाह के हुजूर इल्तिजा है कि अल्लाह ताला हम सबको दीन इस्लाम के इन ज़रूरी बुनियादी अकाम को सही समझने, उन पर अमल करने और उनके जिंदगी गुजारने की तौफीक अता करें। ये मरी ब्यूरो वालों ने नॉन अल्कोहल जो है ना वो एक प्रोडक्ट निकाली हुई है, वो क्या चीज है जो अल्कोहल भी अपना ये अब जाओ से बनी हुई है। वो मसलन के किसी भी किस्म का सिरका या अल्कोहल या इस तरह का सिगरेट कोई भी होगा, यानी वो इस दर्जे तक जाता है कि दिमाग को माफ कर देता है तो वो नशा शुमार होगा और वो हराम होगा। और ऐसा अल्कोहल या ऐसा सिरका कि जो दिमाग को माफ तो नहीं करता लेकिन वो किसी और इस्तेमाल में है तो वो हराम है। कि गर्मी को दूर करने के लिए लोग यूजुअली पीते हैं इसको, गर्मी दूर करने के लिए ना ये लोग पीते हैं, ऐसा ऐसा कह के जो है अब जो का जो प्रोडक्ट है हां ये रंगीला वो तो आम चल है। हां जी वो नॉन अल्कोहल है जो है वो जो मादा पानी का जो का पानी बस उसमें अगर वो जिस जिस बुनियाद पर खमर को खमर कहा गया है ना उसके अगर तरीके पे गौर करेंगे तो उसका बकायदा बनाने का एक अलग तरीका है कि वे खजूरें रखी जाती हैं, मटकों को बंद किया जाता है, फिर उनको जोश दिलाया जाता है, वो एक सारे प्रोसीजर से। तो कोई भी ऐसी चीज की जिसको इस तरीके पे पकाया जाए कि उसमें वो नशे वाली कैफियत आ जाए वो हराम के दर्जे की होगी। अगर वो दवाई के इस्तेमाल के लिए है या जिस तरह खुशबू कई ऐसे स्प्रे होते हैं उनमें अल्कोहल होती है, वो खुशबू लगाने के लिए होती है, जब हम स्प्रे करते हैं तो वो अल्कोहल चली जाती है, गायब हो जाती है, यानी वो इतना लतीफ और नाजुक सा मादा होता है कि जूड़ी को बटन दबाते हैं तो वो अल्कोहल खत्म हो जाती है और पीछे वो खुशबू का असर जो है वो बाकी रहता है। ये बतौर मसला आपके जहन में हो, ये भी अक्सर नस्लों में गलत बताया जाता है कि वो जरा बंदा स्प्रे ला के आएगा तो उसकी नमाज नहीं होगी, ऐसा कोई मामला नहीं। वो उस स्प्रे में या खुशबू में जो अल्कोहल होता है वो इतना लतीफ होता है और इतनी कम मिकदार में होता है कि बटन दबाने के साथ ही उड़ जाता है। हाँ तो लगाना चाहिए, नहीं नहीं कोई ऐसी बात तो अल्लाह ताला जो है हम सबको इनके मुताबिक अमल करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाहु सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदुन अदना व फी मिल्लत सलातुन दायमतन व आमिनुन किला। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरा हसना या रहीम या कय्यूम बि रहमतिका नस्तगीस सलातुक इन्ना इला अनफुसिना रफ़अ्ता इलैन व सल्लम अशहुदुन अल्लाह मौलाना। अल्लाहुम्मा रब्बना तक़ब्बल मिन्ना हाज़िहि सलातन इशा मदरसे कुरान मा जमील हाज़िरीन। اللهم ادخلنا الجنة بالقرآن، اللهم نجنا من النار بالقرآن، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد صلى الله عليه وسلم.